वेलकम बैक टू माय चैनल। पिछले 2 दिन से मेरे कुछ भी अभी वीडियो नहीं डाल पाया है क्योंकि मुझे थोड़ा सा सर्दी जुकाम से फील हो रहा है। इस टाइम में हेल्थ को लेके थोड़ा सा भी रिस्क नहीं लेना चाहिए। अभी ऐसे बीमारी के टाइम में ख्याल रखना चाहिए। आप भी अपना ख्याल रखें। एंड मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी एक ड्रिंक। अगर आपको भी अभी मौसम जो है चेंज हो रहा है, अगर आपको भी ऐसी फीलिंग्स आ रही है कि आपको सर्दी लगी है, जुकाम होने वाला है, ऐसे समथिंग, तो आप ये ड्रिंक ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही हेल्पफुल है। और आप सोचोगे ये कैसी जगह है। ये मेरी जो है सीढ़ियाँ हैं, यहाँ से हम ऊपर जाते हैं एंड नीचे मेरा घर है। मैं ये सारी चीज़ें फिर किसी दिन शेयर करूँगी आपके साथ, लेकिन आज मैं आपके साथ जो ड्रिंक शेयर कर रही हूँ वो एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको लगता है कि आपको भी सर्दी वगैरह हो रही है या होने वाली है तो फिर ट्राई कीजिए, आपको ज़रूर इससे आराम मिलेगा। सो फ्रेंड्स, ये जो ड्रिंक है बनाने के लिए हमें ये 3 चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, जो है ज़ीरा और तुलसी के पत्ते, और जो अदरक है उसे मैंने छील के कूटा हुआ है, इसलिए कुछ इस टाइप से दिख रहा है। और जो ये तुलसी के पत्ते हैं उन्हें मैंने धुला दिया है क्योंकि पेड़ पे बहुत सारी धूल मिट्टी होती है। ये तीनों चीज़ें आपकी सर्दी को दूर करने में आपकी बहुत मदद करेंगी। अगर आपको खांसी हो रही है सर्दी के कारण तो उसमें भी आपकी बहुत हेल्प होगी और आपको फीवर से बॉडी में पेन है वो भी ठीक होगा। अगर आपके पास सामान है तो आप कुछ इस टाइप से ड्रिंक बनाइए। जैसे कि इसमें मैंने लिया हुआ है लौंग, काली मिर्च एंड तुलसी के पत्ते और अदरक। यहाँ पे मैंने ये 4 चीज़ें ली हुई हैं और उसको पानी में कुछ इस तरीके से बना लेनी है। आपको पानी अपने हिसाब से लेना है जितना आप लेना चाहते हैं। ये कंप्लीट होने के बाद इसको आपको छान लेना है। ये सर्दी में बहुत ही हेल्पफुल रहता है फ्रेंड्स, यकीन कीजिए। इससे आपका जुकाम बहुत ही जल्दी दूर हो जाएगा और खांसी में भी बहुत आराम मिलेगा। एंड ये लीजिए, हमारी ड्रिंक हो गई तैयार। और अगर आपको इसका टेस्ट गंदा लगे तो हनी भी डाल सकते हैं, वरना ऐसे पीजिए तो ठीक है। ट्राई कीजिए। एंड जो मेरा न्यू वीडियो है वो मंडे या ट्यूसडे तक आ जाएगा। आप सबसे रिक्वेस्ट है मेरा न्यू वीडियो ज़रूर देखें। आपसे रिक्वेस्ट है ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहिए। मुझे बहुत अच्छा लगा, मुझे बहुत खुशी हुई। एंड मैं जो भी आपकी रिक्वेस्ट होगी उसके ऊपर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूँगी। और कुछ ज़्यादा ही कैमरा हिल रहा है तो फिर आप लोग अपना ख्याल रखिए, अच्छे से रहिए। एंड मैं भी बीमार तो नहीं हुई थी, पर मुझे ऐसी फीलिंग्स आ रही थी जैसे मुझे सर्दी लग गई है, इसलिए मैंने ये ड्रिंक बना के पिया। और मुझे अभी देखो मैं काफ़ी ज़्यादा ठीक हूँ एंड मैं नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए भी रेडी हूँ। तो फिर मेरे नेक्स्ट वीडियो के लिए प्लीज़ आप लोग तैयार रहिए, रेडी रहिए। मुझे बहुत अच्छा लगेगा आप लोग मेरे वीडियो को देखेंगे, लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिन लोग ने अभी तक नहीं किया है। सो फ्रेंड्स, नेक्स्ट हम न्यू वीडियो के साथ मिलेंगे।